कोई इधर इधर सीट बना देना। ये यूट्यूब पे मिलेगी इंशाल्लाह तुम्हारा भी चैनल भी डालेंगे हमारा। इसमें रोटियां हैं, इसको आगे रख पाते घर के पास। मोटा 29 जनवरी 2021 इंशाल्लाह आज हमारी टीम जा रही है। हमारी टीम के आज जो है बेहतरीन शिकारी अजीज भाई सरबराही में हम जा रहे हैं इंशाल्लाह ताला। आज ये लेके जाएंगे हमें बड़ी अच्छी जगह पे। और ये कह रहे हैं जी मुझके सर इंशाल्लाह ये कह रहे हैं कि लगेंगे। अब्दुर्रहमान भाई अब्दुर्रहमान भाई डायरेक्ट कुन भाई नुमान कोई भी आइटम नहीं, ओनली ऑन कुन मुश्का वाइट मुश्का। और ये हमारा अंदर भाई जी हेलो। और ये हमारे वाइट भाई अभी ये शिकार पे से आया वापस, दोबारा हमारे को लेके जा रहे हैं। अच्छा वाइट भाई आप पार्टियों को लेके जाते हैं? अगर कोई पार्टी आपके साथ आप जाओगे? तो आप अपना मोबाइल नंबर बता दो जरा। मोबाइल नंबर बता दो जरा। 0300 2583 533। और कल जो आप शिकार पे गए थे कैसा रहा प्रोग्राम? मेरा सलार भाई और से अच्छा रहा। तो पानी कैसा है? पानी सही सही है। चलो इंशाल्लाह हम लोग जाते हैं, देखो क्या होता है। देखिए भाई हम जा रहे हैं लेकिन अल्लाह तवक्कल जा रहे हैं। कल क्या शिकार था इससे हमें कोई सरोकार नहीं। हम अपने नसीब अपना टाइम और अपनी मेहनत लेके जा रहे हैं। इंशाल्लाह हम कामयाब हो जाएंगे। तो भाई भाई अभी पिछली दफा जो औरंगी डोन से लेकर गए थे बंदे 3 लोगों को, कैसा रहा था उनका भी? अच्छा खूब वगैरह मारे थे उन्होंने? सही मारे थे दानी से कहना एक प्लेट मेरा नंगा गला निकाल के लेना। नंगा गला बोल रहा हूँ उससे, नंगा गला। नंगा गला नाज़िमाबाद से गुजर रहे हैं। नाज़िमाबाद 2 नंबर आ चुका है और आगे अभी कितना सफर बाकी है? अभी बहुत बाकी है।
पे देखिए कहाँ तक के जाते हैं हम लोग। रोड तो अच्छी भी है और पानी की साइड है, हवा है लेकिन इतनी नहीं है। बहुत अच्छा मौसम है अभी, इंशाल्लाह शिकार अच्छा होगा। क्या बनवाया भाई अब्दुलरहमान भाई? चिकन कढ़ाई माशाल्लाह बनी हुई है, बड़ी जबरदस्त। क्या बनाया है? तो भूख बड़ी टाइट लग रही है। आगे बोला शाम में खाएंगे भाई, ये लो ये लो भाई, ये लो। देखो माशाल्लाह पानी कितना बेहतरीन है। सामने चरना का बाल वापस डाल देंगे। भाई भाई रोटी है, स्पॉइल कम करके अंदर, स्पॉइल कम करके। हाँ खाओ आप खाओ। शिकारियों जरा मंड के खाना ताकि मछली कोई बाहर ना जाए। चटनी लो चौकस भाई, चौकस है भाई। भाई हाँ भाई, वो तो मखलूक है भाई। देखो भाई ये GPS है, GPS का पॉइंट डालो, नंबर डालेगा, नंबर डालेंगे। वाइट भाई के पास GPS भी है, अगर आप लोग जाना चाहो तो आपको बहुत फायदा होगा। ये पीछे लगा के करेंगे और देखते हैं फिर क्या होगा। तो हमसे पहले भी दो जोड़े गए हैं। पॉइंट लगा, इंशाल्लाह अपने हम शिकार करेंगे, देखो क्या होता है। जोड़ियाँ करते हुए दिखाते हैं। भाई साहब भाई भी लगे रोल ले भाई।
वही है, ये वही है जो ये माशाल्लाह अनवार भाई ने 120 निकाला। ये जोड़ा घूम रहा था जो आपने पकड़ चुको। अंदर तक ले ले पिक्चर निकालन अनवार भाई जरा दिख के इधर। ये तो आप निकालो नहीं बस का नहीं भैया। हनुमान बड़ी तरसी निगाहों से देख रहा है ये मछली। तो नहीं है मेरी भी खींच ली, मेरी भी खींच ली, मेरी भी खींच ली, ये मेरी भी खींच ली। अंदर डालिए, अंदर डालिए, इधर अंदर अंदर। हाँ तुम्हारा वाला तुमने निकाल लिया। अब्दुलरहमान इधर भी देख लो जरा। माशाल्लाह भाई अब्दुलरहमान की ये तीसरी स्ट्राइक है। अच्छा पहली स्ट्राइक थी। अच्छा वो ये अनवार भाई भी निकाल रहे हैं। इसमें कहाँ चली गई? वो पानी में गिर गई। ये भाई आ गए अनवार भाई की तीसरी स्ट्राइक माशाल्लाह। लेगा ढोल लेगा, मेरी डोल ले गए, मेरी डोल ले गए, मेरी डोल ले गए। मेरी भी आ रही है, मेरी भी आ रही है, मेरी आ रही है। बड़ा बच्चा चलो मेरी तो निकल गई। मेरी भी निकल गई। ये अनवार भाई की छोटी स्ट्राइक है। हाथ मार रही है। मेरी भी डोर गई, मेरी डोर भी गई, मेरी गई। पकड़ लो उसको पकड़ो पहले, उसको तो अंदर करो यार, दूर उसको अंदर करो पहले। ये भाई माशाल्लाह की 5 स्ट्राइक इनकी अनवार भाई की। ये देखो बेखुद नजरों से देखना। अबे डोर भी लेगा यार, मछली तो आ नहीं रही, डोर भी लेगा। बड़ी ढुल्ली आ रही है। आड़े में आड़े में भाई कैसे रहा पूरा?